नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा प्रवासी पक्षी किसे कहते हैं। प्रवासी पक्षी की परिभाषा क्या होती है। प्रवासी पक्षी वे पक्षी हैं जो जलवायु परिवर्तन के कारण एक जगह से दूसरी जगह तक लंबा रास्ता तय करके पहुंचते हैं। कहने का मतलब जैसे देखिए, हमें अगर यहाँ पर काम नहीं मिलता है बिहार में, तो बिहार से हम लोग क्या करते हैं, मुंबई जाते हैं। तो वही हुआ प्रवास करना, अपना जगह छोड़ के दूसरे जगह जाना। तो उसी प्रकार पक्षी को जब खाना नहीं मिलता है तो वो अपने जगह को छोड़कर लंबा दूरी करके दूसरे जगह जाते हैं और इसे ही कहते हैं प्रवासी पक्षी। जैसे सुरखान, ग्रेट कायोनेट, ये सभी आपका कुछ प्रवासी पक्षी के उदाहरण हैं। धन्यवाद। जय हिंद।